किसी ने हमारी तरफ देखा तो फिर रोला ही होगा, हम रुकेंगे ही नहीं के बस उसी के वास्ते दिल मुझे 10 मिनट्स। ओ बाबा बाबा बाबा, ओ भाई लाला, मोबाइल पे लगा हुआ है। मैं इसको अम्मा तो गालियाँ निकालती है घर में कि भाई तुम पूरा दिन जड़ा ना सुते रहते हो। अच्छा जी, सीन कुछ ऐसे हैं। सीन ऐसे है। हाय अच्छा जी, बॉयज़ इकट्ठे हो रहे हैं बैरिया में, ठीक है, और हम हो गए हैं एज़ यूजुअल लेट। लेकिन मौसम चेक करें आज कितना मज़े का है। इंस्टा से दिखाते हैं आपको मौसम। बॉयज़ वहाँ पे कर रहे हैं वेट, हम हो गए लेट। ये तो मैच कर गए हम दोनों। कोशिश करते हैं हम कैच करने की, बट आई गेस इट्स नॉट पॉसिबल। बहुत रिस्की सीन हो जाएगा। और हम ट्राई करेंगे कि हम पिंडी वाली साइड से जाएं, तो इट्स फाइन। आई थिंक मैं अगर वो मुझे नहीं भी, मेरा वेट नहीं भी करते तो भी कोई मसला नहीं है, क्योंकि काफ़ी लेट हो गया। मैं बस फंस गया था काम में, उस काम से भी फ्री हूँ द फॉल इज रियल। और मेरा दिल रुक जाए। भाई हार्ट अटैक आता है, पूरा हार्ट अटैक, ठीक है। जैसे ही ये देख, ये सब फोकस का मसला है, ठीक है। फोकस जो है ना, वो हमारा अपना सेम खाली जगह पर, अगर हमारी उस खाली जगह में कोई फिल कर दे समझ लेंगे बाइकर को आता हार्ट अटैक तो वहीं पे आ जाता है। हाईवे इज़ अ गुड चॉइस, मज़ा भी आएगा, लेकिन रश आगे इतना होगा। और ये पुलिस वालों का मुझे अब आइडिया नहीं है क्या करेंगे, लेकिन हम जाएंगे हाईवे से, आज देखी जाएगी। स्टिल बहुत सारी रोशनी है, और जब तक हम पहुंचेंगे मेरे ख्याल में रोशनी चलती रहेगी, तो हमारा ब्लॉग भी अच्छा बन जाएगा। इसका तो मसला नहीं है, इंस्टा का थोड़ा सा है। इंस्टा की लो लाइट परफॉर्मेंस इतनी को मज़े की नहीं है, बस गुजारा सीन है उसमें। अभी ये उन लोगों को नहीं रोकेंगे जिन्होंने हेलमेट नहीं पहना, ये देखेंगे बाइक किसके पास अच्छा है, गाड़ी किसके पास अच्छी है, बस उसको रोक लो। खैर नॉट अ बिग डील। हम लोग यहाँ से निकलेंगे और इंशाल्लाह जाते जाते आगे जाएंगे, और आगे जाके आपको पता ही है फिर कि क्या सीन आता है। आई एम स्टिल लुकिंग कि कोई हमारी तरफ ना देखें। क्योंकि अगर किसी ने हमारी तरफ देखा तो फिर रोला ही होगा, हम रुकेंगे ही नहीं। लोग हैं, ठीक है, यूट्यूब भरा पड़ा है, लोग बहुत मेहनती हैं। हम पाकिस्तानियों का थोड़ा सा ये भी मसला है कि हमें अगर आउटपुट ना नज़र आ रही हो ना, इस तरह हम थ्रॉटल देते हैं और हम कहते हैं कि हमें स्पीड नज़र आनी चाहिए मीटर के ऊपर। अगर हमें ना नज़र आए तो हम जो है ना वो परेशान हो जाते हैं। चलते रहना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए, डोंट स्टॉप।
बस उसी के वास्ते दिल मुझे दर्द दे उसका पर उसकी हो वो हंसी। हम डराएंगे नहीं लोगों को, बिल्कुल भी नहीं डराएंगे। हम कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा रुक के फिर जो है ना वो उनको ज़रा आइडिया हो जाए कि भाई बाइक आ रहा है पीछे से, तेज़ चलाएंगे। प्रॉब्ली ज़्यादा नहीं है तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा अटेंटिव रहता हूँ, पता नहीं क्या सीन है। एनर्जी मिल रही होती है आप लोगों से कि यार ये मैं जाऊँगा अपलोड मारूंगा और मज़ा आएगा, लोग देखेंगे और एंजॉय करेंगे सुपर बाइक की मैडनेस। और अगर ये इसने कैप्चर कर लिया ना इंस्टा 360 ने लगा जी ना, मुझे लगता है कि 6 से पहले तो चांस ही नहीं है ना, सोचना भी गुनाह है। 6 से पहले नहीं हम पहुंच सकते। फिर ट्राई कर रहे हैं कि जो देखिए हाँ ट्राई कर रहे हैं कि देखिए गाड़ियों के दरमियान से निकल रहे हैं ताकि करेंगे कैप्चर करें क्योंकि विंडो लाइट नहीं हुई है ना, वो मिक्स सीन है। और आई गेस जो कॉल आई थी ना वो 6 o'clock पे आई थी, 5 पे ठीक है। और मैंने उनको कहा था कि इट विल टेक मी अबाउट 45 मिनट्स, ठीक है। और अगर मैं 45 पे वहाँ पहुँच जाता हूँ ना तो आई एम राइट ऑन टाइम, ठीक है। बाइकर्स के लिए होता है मरी की राइड, लेकिन हमने ये डिसाइड किया है कि हम मरी नहीं जाएंगे, हम रात को निकलेंगे और हम जाएंगे। देखो बच्चे कितने खुश हो रहे हैं। हम रात को निकलेंगे और शाम की इवनिंग की राइड करेंगे। वैसे मैं कल रात भी निकला हुआ था, नॉट अ मॉर्निंग गाय बेसिकली, और मैं अवॉइड ही करता हूँ जॉइंट चेक पोस्ट। अच्छा जॉइंट हो गई है अभी, पहले तो सिर्फ इंस्टा जो है ना वो मुझे इसका डर रहता है कि ये कहीं गिर विर ना जाए। अब मैं इतनी लंबी राइड करके आया हूँ, मैं ठीक ठाक थक गया हूँ, ठीक है। लेकिन क्या है कि मैंने रात को जाना है और जाके सो जाना है, ठीक है। तो वो थकावट आपको फील ही नहीं होती। लेकिन वो जब सुबह सुबह हम कर लेते हैं ना राइड, ठीक है, उसके बाद पूरा दिन फजूल जाता है, यकीन माने। ना किसी से बात करने का दिल कर रहा होता है ना कुछ और, बहुत काम ख़राब होता है वो। मैं कई दफ़ा मना भी कर चुका हूँ, ठीक है, और समझा भी चुका हूँ। एड्रेनलिन जो है ना वो रश किया होता है उसने सही रश पाया होता है अंदर, और मज़े की नींद आ रही होती है, तो मैं सो जाते हैं आगे, और वो पूरा दिन ज़ाया, ना कोई काम थे ना कोई कार।
अम्मा तो गालियाँ निकालती है घर में कि भाई तुम पूरा दिन रड़ना सुते रहते हो। ये लोग इस चीज़ को समझ नहीं रहे, समझना चाह नहीं रहे, पता नहीं क्या सीन है। महीने में एक राइड दें मरी की, बाकी राइड्स लोकल करें, ठीक है, ताकि लोग आपको ज्वाइन भी करें, ठीक है, आपके साथ एंजॉय भी करें। मैं तो सोच रहा हूँ कि यार एक अपना ग्रुप बना लूँ, ठीक है, और उसको फिर सही तरीके से रन करें, ठीक है, जो मतलब ऐसा हो, कन्वीनियंट हो सबके लिए, ठीक है, उसमें किसी को मसला भी ना है। इट्स 35, वी स्टिल गॉट 10 मिनट्स, और इंशाल्लाह आई गेस कि हम बैरिया के गेट तक तो पहुंच ही जाएंगे। 10 मिनट्स। ओ बाबा बाबा बाबा, ओ भाई लाला, मोबाइल भी लगा हुआ है। मैं वो बता रहा था ना, कुछ लोग ब्रेक्स मार लेते हैं, हम ला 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 करते रहते हैं। यार ये साइड ही गलत है, मैं इधर आना ही नहीं चाहिए। मेरी साइड ही नहीं है, मेरी स्पीड ज़्यादा होती है, ठीक है, मैं इनके साथ सिंक्रोनाइज ही नहीं होता। अभी आवाम तो गुस्सा करती है हम पे, ठीक है, सीधी 70 है ना, वो 70 के साथ सिंक्रोनाइज होती है, ठीक है। हम ये देखें 115 130 पे चल रहे होते हैं, अगर आप हम पे गुस्सा करते हैं कि हम जी राइट लेन में जा रहे हैं, फास्ट लेन में जा रहे हैं, तो हम फास्ट ही जा रहे होते हैं, और फास्ट लेन की ब्रेकिंग डिफरेंट है, ठीक है, और जो नॉर्मल लेन्स हैं, ठीक है, उनकी ब्रेकिंग डिफरेंट है, ठीक है। मज़े की रोड बनाई है यार। स्लो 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 का मतलब होता है बॉय आहिस्ता आहिस्ता चले, नो फुट। अपना इंस्टा 360 नहीं छोटा छोटा है। आए सॉलिड नोट्स जब आते हैं ना स्टैलियन के, क्रॉस प्लेन के, ये मज़े इनलाइन 4 के नहीं है। काफ़ी हो गया है, पता नहीं आप लोग नज़र आ रहा हो। 5:45 अब हुए हैं, ठीक है, देखें हम इंटर भी हो गए और काफ़ी करीब भी आ गए हैं। बस यहाँ से यू टर्न मारना है और उसके बाद तो सीधा 5 मिनट ज़्यादा दूर नहीं है, बस करीब ही है। ट्रैक्शन होने इस वजह से थोड़ा सा ऐसे उठ रहा है। सुपर बाइक फैमिली इज गॉन मुझे लग रहा है ऐसा।